कास्टिंग काउच से जुड़ी खबर सामने आती रही है। इस मामले में ज्यादातर लोगों का कहना होता है कि फिल्म में काम देने के नाम पर उनके साथ यौन शोषण किया जाता है। वहीं इस मामले में एक्ट्रेस मंदिरा बेदी का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि कास्टिंग काउच कभी भी एक की गलती की वजह से नहीं होती है। उनका मानना है कि ये दोनों तरफ की रजामंदी से ही होता है। मंदिरा का कहना है कि वो इंडस्ट्री में काफी समय पहले से है और उनसे किसी ने आज तक इस तरह के फेवर की बात नहीं की है। मंदिरा इन दिनों वेब सीरीज बोल्ड का डायरीज में नजर आ रही है, जिसमें वो बेहद बोल्ड नजर आ रही है। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा कि मैं पिछले 23 साल से इंडस्ट्री में काम कर रही हूँ, लेकिन अब तक इस स्थिति में नहीं गई जहाँ कोई मुझे इस तरह का ऑफर दे। उन्होंने कहा कास्टिंग काउच ऐसी चीज नहीं है कि कोई इंसान आपसे बोले आओ कॉम्प्रोमाइज करे। ये हमेशा 2 वे प्रोसेस होता है। वो यहाँ रहने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। मुंबई से पूजा मिश्रा की रिपोर्ट।